हेलो दोस्तों, सवाल है आपके सामने। यदि एक समबाहुभुज का बहिष्ठ कोण 18 डिग्री है तो बहुभुज के विकर्णों की संख्या क्या होगी। ठीक है, मेंस का पूछा गया सवाल है। देखो, आपको पता होना चाहिए कि किसी भी बहुभुज के सभी बाह्य कोणों का योग जो होता है वो 360 डिग्री होता है। ठीक है, सभी का 360 होता है। एक का हमें दे रखा है 18 डिग्री, तो यहाँ से बहुभुज की संख्या क्या आएगी, यानी कि जो भी बहु आकृति है उसकी 20 भुजाएं हैं। अब हमें निकालनी है विकर्णों की संख्या। विकर्णों की संख्या निकालने का एक फॉर्मूला होता है n, यानी कि भुजाओं की संख्या n-3 डिवाइड बाई 2। एन की जगह हम 20 रखेंगे तो 20 इंटू 20-3 यानी कि 17 डिवाइड बाई 2, तो आंसर आएगा हमारा 170, 170। तो इतना लिखने की ज़रूरत नहीं है, मेंटली भी सोल्व कर सकते हो आप। इस तरीके के सवालों को सीखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।